हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल AK फार्मा एंड केयर। दोस्तों, ठंड बहुत ही बढ़ गई है। ठंड के बढ़ने के साथ साथ बीमारियां भी बोनस के रूप में प्रकट हो रही हैं। खांसी, सर्दी का फ्लू तो आम बात है। अगर आप सर्दी के मौसम में अपनी सतर्कता नहीं बरते तो मुश्किल में पड़ सकते हैं। सर्दी के मौसम में लोग ज़्यादा बीमार पड़ते हैं और जो बीमारियों से पहले से ग्रसित है और वो ज़्यादा जटिल हो जाती है और परेशानियां बढ़ जाती है। शुरू के ठंड में लोग ज़्यादा सतर्क नहीं रहते हैं, गर्म कपड़े नहीं पहनते, खान पान का सही तरीका नहीं यूज करते। हेल्थ एक्सपर्ट के अनुसार पर्यावरण के ठंडे होने के साथ तालमेल बैठाने में समय लग जाता है। इसमें सबसे ज़्यादा प्रभावित बच्चे एवं बूढ़े होते हैं। इस मौसम में जुकाम और खांसी होना आम बात है। बीमार व्यक्ति या संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने से बच्चे एवं बूढ़े दोनों प्रभावित होते हैं। नाक बंद होना, गले में खसखस होना, सर्दी खांसी होना, सर दर्द, बुखार आदि आम समस्या है। इन्हीं सभी परेशानियों से बचने के लिए आज के वीडियो में हम बात करेंगे टस्क्यू डीएक्स सिरप के बारे में। टस्क्यू डीएक्स सिरप क्या है, किस कंपनी का है, इसका MRP क्या है, इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स मिले हैं, ये कैसे काम करता है, इसके फायदे एवं नुकसान की बात हम करेंगे। दोस्तों, टस्क्यू डीएक्स की पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिए। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर दे एवं बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि जो भी नया वीडियो है उसे आप आराम से देख सके। दोस्तों, टस्क्यू डीएक्स सिरप ब्लू क्रॉस लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की दवा है। 100 ml बोतल की कीमत मात्र 99 रुपये है। ये किसी मेडिकल स्टोर में आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, यह शुगर फ्री सिरप है, इसलिए इसे शुगर पेशेंट भी आसानी से ले सकते हैं। इसमें मुख्य इंग्रेडिएंट्स के रूप में डेक्सोमेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड IP 15 mg डाला गया है, क्लोरोफेनिमाइन मेलाइट 2 mg डाला गया एवं फिनाइल फाइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg डाला गया है। पहले इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो डेक्सोमेथाफेन हाइड्रोब्रोमाइड मस्तिष्क में खांसी की गतिविधि को कम करता है, जो व्यक्ति में खांसी लाता है। डेक्सोमेफोन एंटीट्यूसिव नामक दवाओं की श्रेणी से संबंधित है। यह मस्तिष्क के भाग में खांसी पैदा करने वाली गतिविधि को कम करता है। यह सूखी खांसी में असरदार है। बलगम को कफ को गीला कर बाहर निकालने में मदद करता है। अब बात करें हम क्लोरोफेनिमाइड एंटीहिस्टामिक नामक दवाओं की श्रेणी से संबंध। यह एक एंटी एलर्जिक प्रक्रिया के दौरान आपके शरीर के द्वारा बनने वाली एक प्राकृतिक केमिकल को अवरुद्ध करता है। हिस्टामिन एलर्जी के कई लक्षणों के लिए यह जिम्मेदार होता है। यह एक एंटी हिस्टामाइन और कफ सस्पेंशन का एक संयोजन है। इसका उपयोग सर्दी के लक्षणों के इलाज के लिए किया जाता है। यह किसी भी प्रकार से संक्रमण से संबंधित बीमारियों का इलाज नहीं करता। लंबे समय तक चलने वाली पुरानी से पुरानी खांसी को भी यह बहुत जल्दी ठीक करता है। दोस्तों, तीसरे इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो फिनाइल फ्राइन छोटी रक्त वाहिकाओं को संकरा करता है, जिससे नाक जाम होने या दम घुटने की स्थिति में अस्थायी आराम मिलता है। फिनाइल फ्राइन रक्त वाहिनियों को रिसेप्टरों को उत्तेजित कर और उसकी वजह से रक्त वाहिनियों को संकुचन होता है। इसका फलस्वरूप नाक की रक्त वाहिनियां में रक्त का प्रवाह कम हो जाता है, जिससे नाक के जाम से राहत मिलती है। नाक के जाम होने से सांस लेने भी कठिन हो जाता है, ज़्यादा ऑक्सीजन की जरूरत होती है। दोस्तों, टस्क्यू डीएक्स बंद नाक को खोलता है, जमा कफ को बलगम को बाहर निकालता है, खांसी से और सर्दी से राहत पहुंचाता है। अब हम बात करेंगे टस्क्यू डीएक्स सिरप को आप कैसे यूज करेंगे। दोस्तों, कोई भी सिरप या दवा उम्र या बॉडी वेट के अनुसार ही डोज दिया जाता है। 5 वर्ष तक के बच्चों को 2.5 ml से 5 ml तक
का डोज दिया जा सकता है। 5 वर्ष से 10 वर्ष के बच्चों को 5 ml से 7.5 ml तक का डोज दिन भर में 3 बार आप दे सकते हैं। 15 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को 10 ml 3 बार यह सिरप दिया जा सकता है। दोस्तों, टेस्क्यू सिरप लेने के आधा घंटा तक आपको पानी नहीं देना है या पानी नहीं पीना है। पानी पीने से सिरप का असर ना के बराबर हो जाता है। साइड इफेक्ट की बात करें तो टेस्क्यू डीएक्स सिरप से उल्टी हो सकती है, हल्का चक्कर आ सकता है। अगर किसी भी तरह की परेशानी हो तो आप डॉक्टर की सलाह ले सिरप लेना बंद कर दें या फार्मासिस्ट की सलाह ले सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं दोस्तों मेरे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।